जी। आज हमारे स्टूडियो में देवेंद्र ओझा जी बहुत ही नामी जामी सिंगर है। आप लोग देखे होंगे बहुत सारा इनका ऑडियो वीडियो, होली गीत, देवी गीत बहुत सारा आया हुआ है। आज हमारे शिवपुरा स्टूडियो में आए हुए हैं और इनका मैं हार्दिक हार्दिक स्वागत करता हूँ। और इनके मुखातिब से मैं कुछ गीत आप श्रोताओं के बीच रखूंगा और मैं चाहूंगा कि ये शिवपुरा स्टूडियो जो है इसको आप लोग आशीर्वाद दें, दुलार दें, प्यार दें। आपको इस स्टूडियो में आके कैसा लगा? बहुत अच्छा है। हम अपने गाना से सबको संदेश दे रहे हैं। बहुत ही अच्छे सिंगर हैं और हमारे स्टूडियो में जो आए हुए हैं तो हम चाहेंगे कि आप लोग दूर रहकर भी और लाइव, वैसे तो आप सीक्वेंस बनाने का बहुत सुने होंगे, लाइव कैसेट के माध्यम से, यूट्यूब के माध्यम से जो भी देखे हैं, लेकिन अभी जो एकदम लाइव आपको दिखाने जा रहे हैं कि कैसे ओरिजिनल आवाज क्या है, ओरिजिनल गायकी क्या है। जय हो माता दे, जय मीराबाई। अभी दशहरा के हिसाब किताब का सब लोग माई में लागल बा। माई के ऊपर भजन बा। हमरा की दास बनाई माई। क्या बात है बाबा। रउआ चरण में हम बानी दास। जय हो, जय हो, जय हो। कि जाहु हम जनीती शीतली है आंगना रुनु रे झुनुना। दशहरा के समय बा कि जाहु हम जनीती शीतली है आंगना रुनु रे झुनुना। बजावैती बरहो बाजना रुनु रे झुनुना। बजावैती बरहो बाजना रुनु रे झुनुना। जाहु हम जनीती शीतली
आपके खाली नाम में सुन रही और आज प्रत्यक्ष दर्शन हुए। सबसे बड़ी बात है कि लोग ऐसा महान कलाकार अपने स्टूडियो में रोज सुबह होता नहीं, आशीर्वाद दुआ देते नहीं और ऐसे ही मिले रही। हम दिल से एकदम नवहार्दिक अभिनंदन कर रहे हैं। और भाई लोग आप सब भी दुलार प्यार बने रही। शिवरुद्रा स्टूडियो रोहा बाजार में हम ये स्थान का सबसे बड़ी बात और हम मोबाइल नंबर बा 770332190 ये हमारा नंबर बा स्टूडियो के। बहुत सारा ऑफर भी बा हमरा स्टूडियो में। अगर जो संपर्क कर चाहत हो तो सब करी। देवेंद्र बाबा का आशीर्वाद हम भी बोल रहे हैं बा। जय हो बाबा। बाबा के कोर्स में बोल रहे थे प्रणाम करता है। असुरता के भी नमस्ते प्रणाम दिल से तहे दिल से। जय मां शारदे जय मां वीणा।